अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है उस्मान और मैं आप लोगों की भेजी गई स्टोरीज़ को नरेट करता हूँ। अगर आप भी मुझसे कोई अपनी स्टोरी शेयर करना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर आप रात में हैं और अकेले हैं तो स्टोरी आपके लिए बिल्कुल भी नहीं है। स्टोरी को स्किप करते हैं क्योंकि स्टोरी बहुत ज़्यादा खौफनाक होने वाली है। तो चलिए बिना किसी देर करे बढ़ते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा लें। इससे होगा ये कि जो मेरी आने वाली स्टोरीज़ हैं आप उन स्टोरी का हिस्सा बन पाएंगे। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए बढ़ते हैं अपनी स्टोरीज़ की तरफ। मेरा नाम यासीन अली है। मैं पेशे से एक ट्रक ड्राइवर हूँ और बरसों से अलग अलग राज्यों में सामान डिलीवर करता आ रहा हूँ। लेकिन उस रात जो मेरे साथ हुआ, मैं दुआ करता हूँ कि ऐसा किसी के भी साथ ना हो। उस रात मेरी किस्मत मुझे वहाँ ले गई जहाँ कोई इंसान नहीं जाना चाहेगा। तो घटना कुछ इस तरह से है। उस दिन मुझे दिल्ली से लकड़ी और लोहे का सामान लेकर बिहार के एक जिले में पहुंचना था। मैंने शाम को ही सारा सामान लोड किया और सफ़र के लिए निकल पड़ा। सफ़र लंबा था और गर्मियों का मौसम चल रहा था, लेकिन रात धीरे धीरे गिरने लगी। जैसे ही मैं मध्य प्रदेश बिहार बॉर्डर के पास पहुंचा, आसमान पर बादल छाने लगे। सुनसान सड़क और वो जंगलों से घिरी हुई थी। बीच बीच में कभी कभार काफी दूर पर किसी गांव की रोशनी टिमटिमाती दिखाई दे रही थी। अब जिस रास्ते पर मैं सफर कर रहा था, कीड़ों की आवाज उस खामोशी में एक अजीब सा एहसास पैदा कर रही थी। अब मुझे सफर करते हुए काफी देर हो गई थी। करीब रात के 12:30 बजे मेरा ट्रक अचानक झटके खाने लगा और फिर एकदम से रुक गया। मैंने सोचा ट्रक में कुछ प्रॉब्लम हो गई है। फिर मैं ट्रक से नीचे उतरा और उतर कर चेक करने लगा। ट्रक का इंजन काफ़ी गर्म हो चुका था और अजीब सी टिक टिक की आवाज़ कर रहा था। मैंने बहुत कोशिश की लेकिन ट्रक चालू नहीं हुआ। मैंने सोचा शायद कुछ देर ठंडा होने के बाद ट्रक स्टार्ट हो जाएगा। अब मैं जैसे ही ट्रक में बैठा हुआ था तभी एकदम से बारिश भी स्टार्ट हो गई। ऊपर से उन कीड़ों की आवाज़ और बारिश भी स्टार्ट हो गई थी। वो सब आवाज़ें मिलकर जंगल में एक अजीब सा पुरस्कार माहौल बना रही थी। खैर काफ़ी देर तक मैं ट्रक में ही बैठा रहा और ट्रक को ठंडा होने का इंतज़ार करने लगा। कुछ देर बाद मेरे कानों में एक अजीब सी आवाज़ आई। जब मैं उस आवाज़ को गौर से सुनने लगा तो वो आवाज़ ऐसी थी जैसे कि कोई कुछ पढ़ रहा हो। फिर मैंने ट्रक की विंडो से बाहर की तरफ देखा तो मुझे दूर से एक रोशनी आती दिखाई दे रही थी। मैंने सोचा कि शायद वहाँ पर कोई इंसान होंगे, मगर वो मेरी सबसे बड़ी गलती थी। फिर मैं ट्रक से उतरकर उस तरफ बढ़ने लगा। अब बारिश भी धीमी हो चुकी थी। जंगल के रास्ते से मैं उस तरफ जा रहा था। मेरे हाथ में एक टॉर्च भी थी। मैं उस टॉर्च की मदद से उस रास्ते को देखता हुआ आगे बढ़ रहा था। अब जैसे जैसे मैं उस रोशनी की तरफ बढ़ता जा रहा था, मेरी बेचैनी भी और ज़्यादा बढ़ने लगी। वो रोशनी ऐसी लग रही थी कि जैसे किसी ने आग जला रखी हो। अब आवाज़ भी तेज़ होती जा रही थी। आवाज़ ऐसी लग रही थी जैसे कि कोई कोई मंत्र पढ़ रहा हो। अब जैसे ही मैं उस रोशनी के करीब पहुंचा तो मैंने देखा एक आदमी जो कि जमीन पर राख के दायरे में एक गोला बनाकर बैठा हुआ था और उसके चारों तरफ काले कपड़े वाले कुछ साए खड़े थे। जिस गोले में वो बैठा हुआ था उस गोले में एक मुर्गे की कटी हुई गर्दन और कुछ अजीब सी हड्डियां पड़ी हुई थी।
और वो आदमी जोर जोर से कुछ पढ़ रहा था और बीच बीच में अपने हाथों से उस पर खून टपका रहा था। उसके हाथ में एक लोहे का कोई करछे टाइप का कुछ था। ये मंजर देखकर मैं डर के मारे कांपने लगा। वो खौफनाक मंजर देखकर मेरी रूह कांप उठी। वो आदमी अपनी आंख बंद कर कर बस कुछ पढ़े जा रहा था। उस आदमी को देखकर मैं समझ चुका था, ये काले जादू के जरिए चिल्ला खींच रहा है। मेरी ऐसी हालत हो गई थी जैसे मेरे दिल ने काम करना बंद कर दिया हो। अब खैर मैं उधर देख ही रहा था, तभी मैंने देखा वो आदमी जो घेरे में बैठा हुआ था। अब उस गोले के अंदर एक औरत खड़ी हुई थी। जब मेरी नज़र उसके चेहरे पर पड़ी तो मेरा दिल जैसे कि बंद हो गया हो। उसका चेहरा इतना खौफनाक था कि मैं आपको यहाँ पर बता नहीं सकता। ये देखकर मैं वहाँ से निकल ही रहा था, तभी मुझे ऐसा लगा कि जैसे उस औरत ने मुझे देख लिया हो। तभी मैं वहाँ से तेज़ी से भागने लगा और मेरी टॉर्च भी वहीं उस जंगल में गिर गई। जब मैं भाग रहा था तो मुझे ऐसा लग रहा था जैसे मेरे पीछे कोई बहुत सारे लोग भाग रहे हों। फिर मैं भागता हुआ अपने ट्रक के पास पहुंचा। मैं ट्रक के अंदर चढ़ गया। मैंने अपने ट्रक को स्टार्ट किया। खुशकिस्मती से मेरा ट्रक भी अब स्टार्ट हो गया था। फिर मैंने अपने ट्रक को वहां से भगाना शुरू किया। बीच रास्ते में मुझे ऐसा लग रहा था जैसे कि मेरे ट्रक के पीछे कोई भाग रहा हो। फिर मैंने अपने ट्रक के रियर व्यू मिरर में देखा तो मेरे होश उड़ गए। मैंने देखा कि मेरे ट्रक के पीछे काफ़ी सारे काले साए भाग रहे थे। काफ़ी देर तक ट्रक चलाने के बाद जब वो जंगल का रास्ता ख़त्म हुआ तो फिर मैं एक हाईवे पर निकला। मुझे उस हाईवे पर एक ढाबा दिखाई दिया। मैंने सोचा इस ढाबे पर कुछ देर के लिए आराम किया जाए। फिर मैंने अपना ट्रक उस ढाबे पर रोक लिया। उस ढाबे वाले ने मुझे घबराई हुई हालत में देखा तो उसने मुझसे पूछा, क्या हुआ, तुम इतना घबरा क्यों रहे हो? तो मैंने उसे ढाबे वाले को अपने साथ घटी सारी घटना बता दी। तो उसने मुझे बताया कि जिस जगह पर तुम रुके हुए थे वो जगह हॉन्टेड है। वहाँ दूर दूर तक कोई भी इंसान नहीं रहता। वो एरिया बहुत खतरनाक माना जाता है। वो तो अच्छा है जो तुम वहाँ से बच निकले, वरना आज तक काफ़ी ड्राइवर उस जगह से लापता हो गए हैं और उनका कुछ भी पता नहीं चल पाया। फिर उसकी बात सुनने के बाद मैं बिहार पहुंचा और सामान लोड करके अपने घर वापस आ गया। मैं आज भी उस रात को याद करता हूँ तो मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। और ये मेरी ज़िंदगी का सबसे खौफनाक किस्सा था। तो दोस्तों, से हमारी स्टोरी अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगर आपको इस तरीके की हॉरर स्टोरी सुननी पसंद है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा लें। तो चलिए मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग स्टोरी में।